क्या आपने कभी सोचा है ट्रांसफॉर्मर हमेशा जैसी आवाज क्यों करता है? क्या इसके अंदर कुछ ढीला होता है या फिर ये कोई इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम होता है? असल वजह साइंस में छुपी है और आज हम इसे आसन एनिमेशन से समझेंगे। जब एसी करंट ट्रांसफॉर्मर में जाता है तब बदलता हुआ मैग्नेटिक फील्ड बनता है। ये मैग्नेटिक फील्ड ट्रांसफॉर्मर के आयरन कोर को बहुत तेजी से फैलाने और सिकुड़ने पर मजबूर करता है। इसी वाइब्रेशन की वजह से हमिंग साउंड पैदा होती है। इस इफेक्ट को मैग्नेटोस्ट्रिक्शन कहते हैं। भारत में एसी सप्लाई 50 हर्ट्ज होती है, इसलिए वाइब्रेशन लगभग 100 बार प्रति सेकंड होती है। इसी वजह से ट्रांसफॉर्मर हमेशा हल्की हमिंग साउंड करता है।